अल्लाह की बनाई इन बेशक पक्षियों के अल्लाह अनोखे बेहतरीन घोंसले बनाने देखकर वाला आप भी है। हैरान रह जाएंगे। नंबर 1, स्वेलो बर्ड। ये परिंदा तिनकों से नहीं बल्कि कीचड़ से अपना घर बनाता है। अल्लाह ने इसे ऐसी समझ दी कि इसका घोंसला गर्मी में ठंडा और सर्दी में गर्म रहता है। जब इसका महल जैसा घर बन जाता है तो सिर्फ एक छोटा सा छेद छोड़ता है जिससे शिकारी अंदर ना जा सके। नंबर 2, इलेक्ट्रिशियन बर्ड। ज्यादातर परिंदे पेड़ों पर घोंसले बनाते हैं, लेकिन ये चमत्कारी चिड़िया हाई वोल्टेज तारों पर अपना घोंसला बना लेती है। और हद तो तब हो गई जब एक माइग्रेटरी बर्ड ने जंगली भैंसे के सिर पर ही घर बना लिया। नंबर 3, पेंडुलिन टिटबर्ड। इस परिंदे की इंजीनियरिंग देखकर अच्छे अच्छे इंजीनियर भी हैरान रह जाएं। ये 2 घोंसले बनाती है, एक असली जिसमें अंडे होते हैं और दूसरा नकली। जब ये अपने घर में नहीं होती तो असली घोंसले को बंद कर देती है और नकली को खुला रखती है। जब कोई शिकारी जैसे सांप आता है तो नकली घर देखकर धोखा खा जाता है। बेशक अल्लाह बेहतरीन